ये लड़की वीडियो कॉल में अपने बाप को कहती है, हाँ पापा, आपने वीडियो कॉल क्यों किया है? देखो मैं कार में बैठी हुई हूँ, चल तो रही है। तो इसका बाप कहता है, अरे बेटा मैंने इसलिए किया है वीडियो कॉल, आखिर अभी तक तुम कॉलेज क्यों नहीं पहुंची? तो बेटी कहती है, कॉलेज पहुंचने वाली हूँ, बस गेट पर आ गई हूँ, पीछे वाला गेट बंद है तो सामने गेट पर से जा रही हूँ। आप ना कॉल कट करो मुझे, ना सीमा ग्रुप में, ना उसके पास मेरा नोट्स है। अगर मैंने उससे नोट्स नहीं लिए ना तो मैम मुझे फेल कर देगी। तब लड़की अपने बाप को बाएं बोल के फोन कर देती है। तब बाप को अपने बेटी पर शक होने लगता है, लेकिन आगे बेटी के साथ क्या होगा? लेकिन अरे बेटा रुक जा, आज मुझे इग्नोर मत करना। अगर तुम्हें बोर्ड एग्जाम में पास होना है तो तुम्हें एक काम करना होगा, बस इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय मां सरस्वती लिख देना कि तभी यह लड़का इसके बाप को बेटी के सामने लाकर बेटी को आशिक के साथ देख लेता है।